जय हिंद दोस्तों, मोबाइल मेडिको में आपका स्वागत है। आज हम लोग रेक्सकॉप DX सिरप का फुल रिव्यू करेंगे और जानेंगे इसके बारे में। यह सिप्ला कंपनी का एक प्रोडक्ट है जो एक अच्छी कंपनी है। रेक्सकॉप DX सिरप का प्रयोग एलर्जी से संबंधित रोगों जैसे छींक आना, आँखों में पानी आना, सूखी खांसी आदि में किया जाता है। यह सिरप ज़्यादातर ड्राई कफ में ही प्रयोग किया जाता है। इस सिरप में मौजूद क्लोरोफेनेरामिन मैलेट और डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन हाइड्रोब्रोमाइड एक्टिव इंग्रेडिएंट्स के रूप में मौजूद हैं। इसमें जो क्लोरोफेनेरामिन मैलेट है यह हिस्टामाइन के प्रभाव को कम करता है। हिस्टामाइन के कारण ही छींक, आँखों में पानी आना, नाक बहना जैसी समस्याएं होती हैं और इसी के प्रभाव को क्लोरोफेनेरामिन मैलेट कम करता है। जबकि डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन हाइड्रोब्रोमाइड खांसी को कम करता है, जिससे आपको खांसने की फ्रीक्वेंसी कम हो जाती है। कॉम्पोजिशन की बात करें तो पर 5 ml में डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन हाइड्रोब्रोमाइड 10 mg और क्लोरोफेनेरामिन मैलेट 2 mg इस सिरप में मौजूद है। यह भी आपको मार्केट में 111 रुपये में मिल जाएंगे और ये काफ़ी असरदार सिरप है। सूखी खांसी में आजमाया हुआ सिरप है। इस सिरप को हमेशा 25 डिग्री सेल्सियस से कम टेम्परेचर में ही रखें और ऐसे जगह पर रखें जहाँ सनलाइट ना आए और नमी भी वहाँ ना रहे, मॉइस्चर भी ना रहे। इसके साइड इफ़ेक्ट के बारे में बात करें, यदि आप डॉक्टर की सलाह अनुसार इसका सेवन करते हैं तो आपको साइड इफ़ेक्ट ना के बराबर देखने को मिलती है। फिर भी यदि आप कुछ ज़्यादा कम डोज ले लेते हैं, इसका ओवर डोज ले लेते हैं, तो उससे आपको कुछ समस्याएं देखने को मिल सकती हैं, जैसे नींद का आना, सुस्ती आना, चक्कर आना, बेचैनी आदि। फिर भी यदि आप इसका ओवरडोज ले लें तो अपने डॉक्टर से ज़रूर मिलें और तुरंत मिलें। इसके डोज के बारे में बात करें तो एडल्ट के लिए ये 2 चम्मच 3 बार लेना होता है इसे, और बच्चों को जिनकी उम्र 5 साल से ऊपर हो वह 1 चम्मच 3 बार इसे ले सकते हैं। फिर भी इसे यूज करने से पहले अपने डॉक्टर से ज़रूर मिल लें, उसके बाद ही इसका सेवन करें। यह सिर्फ आसानी से आपको किसी भी मेडिकल स्टोर पर मिल जाता है और यह सिप्ला कंपनी के द्वारा बनाया गया है, जो आसानी से आपको कहीं भी मिल जाएगा। यदि आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। धन्यवाद दोस्तों।